गुड इवनिंग मु स्वागत करछि bmcreation यूट्यूब चैनल को। तो आज हूँ 14 नवेम्बर 2023 मंगलवार। एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। वर्तमान जहाँ सूचना मिलूँ आज सृष्टि है लघुचाप क्षेत्र कालीठू वर्षा। सूचना अनुसार दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में आज लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही। संभाव्य लघुचाप क्षेत्र प्रभाव में 15 तारिख पाग मेघुआ रह हालुका वर्षा होवार संभावना रही। एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर यह सूचना दि जाएगी। संपूर्ण वीडियो को जानापी हेले वीडियो गोटे लाइक करूँ, चैनल जब नुआ देव सब्सक्राइब करूँ, आउ पाखर थी बेल आइकन को टच कर ऑल उपर क्लिक करूँ, जहाद्वारा जब भी जेकोसी लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आपण मैंने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर। तो चलतु डेरी नक खबर उपर नजर पकाइबा। सूचना अनुसार पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार संभाव्य लघुचाप क्षेत्रटी क्रम घनीभूत हो 16 तारिख बेलू अवपातर रूप नहीं पारे। यार प्रभाव 15 तारिख राज्य में वर्षा होवार संभावना थिबा पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग केन्द्र। एसहित 16 तारिख पर 6 जिला को येलो वार्निंग जारी करा जाइछि पाणीपाग केन्द्र। यही सब जिला गुड़िक है भद्रक, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, गंजाम। एसबू जिलार पार्श्ववर्ती जिला मानक मध्य वर्षा सह घड़घड़ी होवार संभावना रही। अन्य पक्षरे राज्य में शीत आरंभ हो गलानी। पहांतिया और संध्या समय शीत अनुभूत होउछि। आसह पहांतिया मध्य कुहुड़ी मध्य देखा मिलूँ। दारिंगबाड़ी में अधिक शीत अनुभूत होउछि। सेथिपई आपण माने अलर्ट रहंतु एवं वर्तमान आपनक अंचलर पाणीपागर प्रभाव केउं भली भाबरे अछि, अर्थात वर्षा होउछि कि नहीं, पाग किपरि अछि, डेफिनेटली आम वीडियो तले कमेंट करके जणाइबे। हाँ दर्शक बंधु, कमेंट कला बेले आपनक डिस्ट्रिक्ट लिखा को बिल्कुल भी भूलिबेनी, जहाद्वारा आपनक डिस्ट्रिक्ट रो पाणीपागर सठिक सूचना आम निश्चित भाव जणाइबू। सेथिपई आम सहित जड़ी होई रहंतु, चैनल को एबे सब्सक्राइब करंतु, कला परे बेल आइकन को टच करी ऑल पर क्लिक करंतु, जहाद्वारा जेबे भी जेकोसी लेटेस्ट सठिक सूचना आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट bmcreation।